दयाल जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। मिस्टर दयाल बाबू, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपके डैडी फ़ोन कर रहे हैं दयाल बाबू, प्लीज़ पिक अप द कॉल। दयाल बाबू, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही अर्जेंट कॉल है दयाल बाबू, प्लीज़ पिक अप द कॉल। दयाल बाबू, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।